भाई वीडियो को लाइक कर देना और शेयर भी करना, कमेंट भी करना, मुझे सपोर्ट करना। इस वक्त मैं अपने कारखाने में काम कर रहा हूँ और मैं जैसलमेर राजस्थान से हूँ। जितने भाई मुझे जानते हैं वो भी सपोर्ट करें, और भाई नए जुड़े हैं तो वो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और भाई अच्छी अच्छी कमेंट करें। और